Hello and welcome back to this channel. Dear students, this topic is LCD interfacing with PIC18F microcontroller. From the exam point of view, we may expect the question like this: draw the interfacing diagram of LCD to the PIC microcontroller and write a particular program. First we will discuss the basic things, then I will explain you how to write the code as far as this LCD interfacing is concerned. This diagram shows interfacing of LCD display with PIC18FXX microcontroller. जैसे यहाँ पे दिखाया है, it is 16x2 line LCD display, which is very much commonly used LCD display. Here we have shown one potentiometer of value 10 kilo ohm. By varying this position of resistance, I mean by varying this value of resistance, we can adjust the contrast of this LCD display. Then D0, D1, D2 up to D7, these are called data lines. At present, जैसे इस डायग्राम में देखा है, ये data lines, these data lines are connected to port B of the microcontroller from RB0 to RB7. Again, three extra pins we have shown, that is RS pin, RW write, R/W and E, that is enable pin. These three pins RS, R/W bar and E are connected to port C, that is pin number RC0, RC1 and RC2. We already discussed that this is OSC1 and OSC2. In between these two pins, we have to connect the crystal oscillator. Then this is the reset terminal, this is ground terminal. This we have already learned. Now let us talk about these three pins. First is RS, that is register select pin. देखो, दो टाइप्स के इंपॉर्टेंट रजिस्टर्स है एज फार एज दिस LCDs आर कंसर्न. वन इज कमांड रजिस्टर, अनदर इज डेटा रजिस्टर. एज द नेम इंडिकेट्स, कमांड रजिस्टर इज एप्लीकेबल फॉर प्रोड्यूसिंग प्रोवाइडिंग डिफरेंट कमांड टू द LCD. मतलब फॉर एग्जाम्पल रीड करना है डेटा या राइट करना है. वेर एज डेटा रजिस्टर इंडिकेट, सपोज हम लोगों को कुछ डेटा राइट करना है, सो वी नीड टू सेंड दिस डेटा. सो फॉर दिस दीज डेटा पिन आर ऑफ द LCD आर यूज D0 टू D7, तो हम लोग पोर्ट बी यूज करेंगे और उसके थ्रू ये डेटा सेंड करेंगे. नॉट नेसेसरी ऑलवेज यू नीड टू मेक यूज ऑफ पोर्ट बी, इट कैन बी एनी पोर्ट. ओके, सो दिस इज RS, दैट इज रजिस्टर सिलेक्ट. जैसे मैंने बताया दो टाइप्स के रजिस्टर है, कमांड रजिस्टर एंड डेटा रजिस्टर. If RS is equals to 0, command register is selected. If RS is equals to 1, data register is selected. Then read write pin. It's very simple. When this pin is 0, we have to perform write operation. That means we have to send the data to the LCD for display purpose. Whereas when this bit is 1, then it indicates we want to read the data from the LCD, again by using the data lines. Then enable pin. This pin is used to latch the data in command or data register. Whatever data you have, whether it is related to command register or data register, if you want to latch it for some time period, then this enable pin is used. In this case, high to low transition, this is also called negative edge transition. So high to low transition is required to latch the data. Then, as I explained, D0 to D7 are data pins, which in this figure they are connected to port B. Next part is, before starting the actual coding, you should know how to write the cursor address and what are the corresponding LCD commands, as well as we should know what is the command subroutine and data subroutine. First, let us discuss how to write the cursor address. Ye table simple hai. We have entered the values in this table for 16x2 LCD display, which is most commonly used LCD display. So different positions are written 0, 1, 2, 3 up to 15. Then line 1 and line 2. For line 1, see, make the thing simple. As a socialo, agar hum logon ko display line 1 ke liye first position se start karna hai, so corresponding command will be 0x80. This is hex command. Iske liye value hai 80. Suppose cursor, to start with, the cursor we need to be at fourth position in line 1. So fourth position yahan pe, so corresponding command will be 0x84.
सेम लॉजिक लाइन टू के लिए। अब अपना रिक्वायरमेंट सपोज ऐसा है कि लाइन टू के लिए कर्सर शुड स्टार्ट फ्रॉम द बिगिनिंग इटसेल्फ, सो कॉरेस्पॉन्डिंग कमांड विल बी 0xC0। अगर लाइन टू के लिए कर्सर, इफ आवर रिक्वायरमेंट इज कर्सर नीड टू स्टार्ट फ्रॉम फिफ्थ पोजिशन, सो कॉरेस्पॉन्डिंग कमांड विल बी 0xC5 एंड सो ऑन। सो बाय इफ यू जस्ट सिंपली रिमेंबर दिस टेबल एंड इट्स वेरी सिंपल टू मेमोराइज, वैल्यूज आर स्टार्टिंग फ्रॉम लाइन वन के लिए वैल्यूज आर स्टार्टिंग फ्रॉम 80 टू 8F एंड फॉर लाइन टू वैल्यूज आर स्टार्टिंग फ्रॉम C0 टू CF। अब नेक्स्ट पार्ट इज LCD कमांड। ये जितने रिक्वायर्ड LCD कमांड है उसी का लिस्ट मैंने बनाया है। फॉर एग्जाम्पल 0x01, दिस कमांड इज यूज टू क्लियर द LCD डिस्प्ले। देन 0x04 शिफ्ट कर्सर लेफ्ट। देन 0x06 शिफ्ट कर्सर राइट। 0x07 शिफ्ट डिस्प्ले लेफ्ट। ये दोनों अलग चीजें है। सी वी आर शिफ्टिंग इन दिस 0x04 एंड 0x06 वी आर शिफ्टिंग कर्सर, वेयर एज इन केस ऑफ 0x07 शिफ्ट डिस्प्ले लेफ्ट एंड फॉर 0x05 शिफ्ट डिस्प्ले राइट। देन 0x08 डिस्प्ले ऑफ कर्सर ऑफ, 0x08 डिस्प्ले ऑन कर्सर ऑन। देन जैसे मैंने यहां पे बताया 0x80 मतलब यहां पे चाहिए, सो मूव कर्सर टू द बिगिनिंग ऑफ फर्स्ट लाइन। सेम टेक्निक 0xC0 मतलब ये वाला पोजिशन, सो इट इंडिकेट्स मूव कर्सर टू द बिगिनिंग ऑफ सेकंड लाइन। देन 0x38 इनिशियलाइज टू लाइन डिस्प्ले, ये कोडिंग के लिए लगने वाला है कमांड हम लोगों को। 0x38 इनिशियलाइज टू लाइन डिस्प्ले ऑफ 5x7 मैट्रिक्स। 0x0f डिस्प्ले ऑन कर्सर ऑन एंड ब्लिंकिंग, ये भी हम लोग यूज करने वाले हैं, मतलब डिस्प्ले भी ऑन करना है कर्सर भी ऑन करना है, द कर्सर शुड बी ब्लिंकिंग। सो जैसे मैंने बताया दीज आर सम इंपॉर्टेंट कमांड्स व्हिच आर यूज्ड फॉर LCDs। नाउ लेट अस टॉक अबाउट कमांड सब रूटीन एंड डेटा सब रूटीन। जैसे मैंने एक्सप्लेन किया कि दो टाइप्स के रजिस्टर्स हम लोग यूज कर रहे हैं, एक कमांड रजिस्टर है एक डेटा रजिस्टर है। सो लेट अस टॉक अबाउट कमांड सबरूटीन। कमांड मतलब हम फॉर एग्जांपल हम लोगों को रीड करना है डेटा LCD से या LCD में डेटा राइट करना है, सो दैट इज डन बाय यूजिंग कमांड सबरूटीन। सो गिव इंस्ट्रक्शन टू द पोर्ट कनेक्टेड टू डेटा बिट्स ऑफ LCD। जैसे इसके पहले के डायग्राम में हम लोगों ने पोर्ट बी यूज किया था, मैंने उसी वक्त भी बोला था कि यू कैन मेक यूज ऑफ एनी पोर्ट, यू कैन मेक यूज ऑफ पोर्ट डी, पोर्ट ई एंड सो ऑन। सो गिव पर्टिकुलर इंस्ट्रक्शन टू द पोर्ट विच इज कनेक्टेड टू डेटा बिट्स ऑफ LCD। डेटा बिट्स D0 से D7 तक के बिट्स डेटा लाइन्स आर कनेक्टेड टू द पर्टिकुलर पोर्ट, फॉर एग्जाम्पल पोर्ट बी। सो गिव इंस्ट्रक्शन टू दैट पोर्ट। मेक RS इज इक्वल्स टू 0। वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड ये जो रजिस्टर है RS इज इक्वल्स टू 0, दिस इज यूज टू गिव द इंस्ट्रक्शन कमांड। देन R/W bar इज इक्वल्स टू 0, वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड दिस पिन इज यूज टू प्रोड्यूस द राइट कमांड, मतलब हम लोगों को डेटा राइट करना है LCD में। देन वी हैव डिस्कस्ड दैट वी नीड टू लैच द पर्टिकुलर कमांड, मतलब एक बार कमांड जनरेट किया तो वो लैच करना है LCD में। टू लैच इट वी हैव टू मेक अ ट्रांजिशन फ्रॉम हाई टू लो। ये ट्रांजिशन करने के लिए जैसे टू जनरेट हाई टू लो पल्स ऑन ई पिन टू लैच द कमांड, ये लूप यूज करते हैं। फर्स्ट मेक ई इज इक्वल्स टू 1, वेट फॉर सम डिले, देन मेक ई इज इक्वल्स टू 0 एंड रिटर्न। नेक्स्ट इज डेटा सब रूटीन। सो अप्लाई डेटा, डेटा सब रूटीन मतलब एक बार हम लोगों ने कमांड दे दिया, सपोज वी वांट टू राइट समथिंग एंड वी वांट टू डिस्प्ले इट बाय यूजिंग LCD डिस्प्ले, देन कॉरस्पॉन्डिंग कमांड विल बी गिवन, दैट इज हैंडल्ड बाय दिस कमांड सबरूटीन। डेटा मतलब जो लिखना है हम लोगों को, जो डिस्प्ले चाहिए दैट पर्टिकुलर डेटा इज हैंडल्ड बाय यूजिंग दिस डेटा सबरूटीन। सो फर्स्ट स्टेप इज अप्लाई डेटा टू द पोर्ट कनेक्टेड टू डेटा पिन्स ऑफ LCD। मेक RS इज इक्वल्स टू 1। RS इक्वल्स टू 1 इंडिकेट्स we are using a data register, I mean we are making use of data subroutine. Then make this pin read write pin is equals to 0, which indicates write command, and again we will be using same subroutine to generate high to low pulse on e pin to latch the data command. Yeah, actually hum log abhi ek code discuss karenge for we'll discuss one program, then these concepts will be more clear to you. नाउ लेट अस लर्न वन प्रोग्राम। देखो ये प्रोग्राम आप लोग अगर समझ के करोगे तो यू विल बी इन अ पोजिशन टू राइट एनी प्रोग्राम रिलेटेड टू LCD इंटरफेसिंग ऑन योर ओन।
So given question is, draw an interfacing diagram of LCD 16 by 2 with PIC 18EF. जो इंटरफेसिंग का डायग्राम इससे पहले मैंने एक्सप्लेन किया, मतलब पोर्ट बी यूज किया था हम लोगों ने और डेटा पिन्स वेयर कनेक्टेड टू पोर्ट बी एंड आरएस इनेबल पिन एंड रीड राइट पिन वेयर कनेक्टेड टू पोर्ट सी, वो डायग्राम एज इट इज है. सो यू नीड टू ड्रॉ दैट डायग्राम एंड राइट एन एम्बेडेड सी प्रोग्राम टू डिस्प्ले माई, ये एक वर्ड है एम वाई, माई एट फोर्थ पोजिशन ऑफ लाइन वन एंड बुक एट फिफ्थ पोजिशन ऑफ लाइन टू. प्रोग्राम में वेरिएशन क्या क्या हो सकता है, ये जैसे यहाँ पे दिखा है फोर्थ पोजिशन, इसके बदले में ये हो सकता है कि एट द स्टार्टिंग पोजिशन ऑफ लाइन वन, देन दिस कैन बी अगेन एट फोर्थ और थर्ड पोजिशन ऑफ लाइन टू, एनीथिंग. आई ऑलरेडी एक्सप्लेन हाउ टू राइट द डिफरेंट कमांड्स रिलेटेड टू पोजिशन ऑफ कर्सर. ऑलराइट, नाउ हाउ टू स्टार्ट राइटिंग द कोड. फर्स्ट वी विल इंक्लूड द स्टैंडर्ड हेडर फाइल, देन डिफाइन हैश डिफाइन एलसीडी डेटा पोर्ट बी. हम लोग जैसे मैंने बताया इंटरफेसिंग का डायग्राम रेफर कर लो, डेटा पिन्स ऑफ एलसीडी आर कनेक्टेड टू पोर्ट बी, सो डिफाइन एलसीडी डेटा पोर्ट बी, देन डिफाइन आरएस पोर्ट पोर्ट सी बिट्स आरसी जीरो. इंटरफेसिंग के डायग्राम में हमने ये शो किया आरएस पिन is connected to RC0. RC0 is first pin of port C of 8051. RS pin is the pin of LCD. ये आप डायग्राम रेफर करोगे तो आप लोगों को समझ में आएगा. फिर read write pin is connected to pin number 1 of port C, that is RC1, and then define E port C bits dot RC2, मतलब E जो enable pin है that is connected to pin RC2 of port C. देन void मैन void. अब देखो हम लोग दो पोर्ट यूज कर रहे हैं, पोर्ट बी एंड पोर्ट सी. जैसे मैंने बताया इंटरफेसिंग के डायग्राम में हम लोगों ने पोर्ट बी कनेक्ट किया है डेटा लाइन्स को, एलसीडी के डेटा लाइन्स को. सो पोर्ट बी एंड पोर्ट सी वी आर यूजिंग एज अ आउटपुट पोर्ट. सो करस्पॉन्डिंग कमांड इज ट्रिस बी इज इक्वल टू जीरो, ट्रिस सी इज इक्वल टू जीरो. फिर उसके बाद ई इज इक्वल टू जीरो, मतलब इनिशियलाइज करना है एलसीडी. सो फर्स्ट कमांड इज ई इज इक्वल टू जीरो, फिर डिले अप्लाई करना है. देखो हर एक के बाद हम लोग डिले अप्लाई करेंगे, डिले अप्लाई कर रहे हैं, डिले ऑफ 250 मिलीसेकंड्स. देन एलसीडी कमांड 0x38, दिस कमांड वी ऑलरेडी डिस्कस्ड, इज यूज्ड टू इनिशियलाइज 5x7 एलसीडी टू लाइन मैट्रिक्स, मतलब ये एलसीडी इनिशियलाइजेशन का कमांड है. अगेन वी विल अप्लाई डिले, सो वी आर प्रोवाइडिंग सर्टन टाइम टू सेटल डाउन द एलसीडी. देन एलसीडी कमांड 0x0e, दैट इज डिस्प्ले ऑन कर्सर ऑन, ये सब मैंने आप लोगों को ऑलरेडी एक्सप्लेन किया है. 0x0e करस्पॉन्ड्स टू डिस्प्ले ऑन कर्सर ऑन. अगेन अप्लाई डिले. देन एलसीडी सीएमडी 0x01, मतलब क्लियर एलसीडी डिस्प्ले. देन अगेन अप्लाई डिले. देन एलसीडी 0x06, ये कमांड देना कंपलसरी है क्योंकि हर एक के बाद, जैसे देखो हम लोगों को क्या डिस्प्ले करना है, एम वाई जिसमें दो लेटर्स है, देन बुक बी डबल ओके इसमें चार लेटर्स है, तो हर एक लेटर डिस्प्ले होने के बाद कर्सर शुड मूव टू द राइट पोजीशन. सो दिस करस्पॉन्डिंग कमांड इज 0x06 विच इज यूज टू शिफ्ट द कर्सर टू द राइट पोजिशन. अगेन अप्लाई डिले. देन एलसीडी कमांड 0x84, दिस इज करस्पॉन्डिंग टू लाइन वन पोजिशन फोर. मैंने ऑलरेडी ये सेम एक्सप्लेन किया है व्हाइल डिस्कसिंग द कर्सर कमांड्स. सो एलसीडी कमांड 0x84 इज करस्पॉन्डिंग टू लाइन वन पोजिशन फोर. अगेन अप्लाई डिले. देन अप्लाई एलसीडी डेटा, दैट इज एम, फर्स्ट लेटर इज एम. अगेन अप्लाई डिले. सेकंड लेटर इज वाई, सो अगेन अप्लाई डिले. देन एलसीडी कमांड 0x C4, ये पहले लाइन का हो गया. हम लोगों को क्या करना है, पहले लाइन में ऐसा डिस्प्ले करना है. ऑन फर्स्ट लाइन वी नीड टू डिस्प्ले एम वाई, दैट इज माई, एंड ऑन सेकंड लाइन वी नीड टू डिस्प्ले बुक. तो ये पहले लाइन का हो गया. फॉर सेकंड लाइन वी नीड टू स्टार्ट इट फ्रॉम पोजिशन 5. सो पोजिशन 5 ऑफ लाइन 2 करस्पॉन्डिंग कमांड इज 0x C4, ये भी हम लोगों ने डिस्कस किया है. अगेन अप्लाई डिले. देन फर्स्ट लेटर इज बी, so we want to display B double OK. So first letter is B, again apply delay of 250 milliseconds, then letter O, again apply delay, then letter O, apply delay, then last word, the last letter, that is K, again apply delay. Then subroutine for LCD command, so void LCD CMD, that is LCD command, unsigned character value. So first command is LCD port is equals to value, RS equals to 0, RW equals to 0, and E is equals to 1. We have learned this.
अरे जीरो करना है कमांड रजिस्टर के लिए, आई मीन टू प्रोवाइड द एलसीडी कमांड एंड रीड राइट इज जीरो जस्ट टू राइट द थिंग्स ऑन एलसीडी डिस्प्ले, ई इज इक्वल्स टू वन देन डिले ई इज इक्वल्स टू जीरो, ये भी सब रूटीन हम लोगों ने डिस्कस किया है. देन नेक्स्ट इज अनसेंड दिस वाइड एलसीडी डेटा, सो दिस इज फॉर द डेटा कनेक्शन. सो फर्स्ट कमांड इज एलसीडी पोर्ट इज इक्वल्स टू वैल्यू, देन आर एस इज इक्वल्स टू वन, डेटा के लिए आर एस वन करना है, कमांड के लिए आर एस जीरो होता है, सो आर एस इज इक्वल्स टू वन, राइटिंग के लिए आर डब्ल्यू इक्वल्स टू जीरो. फिर से ये सेम सब रूटीन हम लोगों ने अप्लाई किया एज इट इज, वी ऑलरेडी डिस्कस दिस. देन डिले सब रूटीन, देखो as we discussed we need to apply a delay of 250 milliseconds. Actually it depends on the compiler. यहाँ पे delay subroutine में हम लोगों ने दो integers use किए, integer I and j, दो loops use किए. First for I is equals to one, I less than I time एक unsigned integer defined किया है, so I time I plus plus. Second j is equals to zero, I less than 165. ये 165 कहाँ से आया है? That's what I was telling. It depends on the compiler roughly to provide 250 millisecond delay, 165 count is required, then J++. So this particular loop will provide a delay of 250 milliseconds. So this is the way how to write the program for interfacing of LCD. जैसे मैंने बताया ये program आप समझ लोगे तो you will be in a position to write any program. मैंने ये सिंप्लीफाइड करके लिखा है, मतलब एक एक लेटर यूज करके, एक एक लेटर डिस्प्ले करके फिर डिले प्रोवाइड किया. यू मे वेल यूज ऑफ लूप्स टू डिस्प्ले द फोर लेटर एट अ स्टेज लाइक बी डबल ओके और एम वाई एंड सो ऑन, बट दिस इज द सिंप्लीफाइड वर्जन, दैट्स व्हाट आई फील, सो आई हैव रिटन द कोड अकॉर्डिंगली. सो जैसे मैंने बताया इसमें चेंजेस क्या क्या हो सकते हैं, जो लेटर डिस्प्ले करना है वो चेंज हो सकते हैं, स्टार्टिंग पोजीशन चेंज हो सकता है, दैट्स इट, देर आर नो अदर स्पेशल वेरिएशंस इन सच प्रोग्राम्स. सो दैट्स इट फॉर टुडे सेशन. सो थैंक यू, थैंक्स अ लॉट फॉर वॉचिंग दिस सेशन.